शुरू रे उसका बाप है देखो राहुल कुछ नहीं हो। एक पेट्रोल के बीच में दूसरे का गैप होना पड़ेगा। हम लोग ऐसे पिकनिक खाने नहीं आए हैं, हमारा एजुकेशनल टूर है ये। आप एक पेट्रोल के बीच में थोड़ा गैप कीजिए, अलग अलग मालूम होना चाहिए कि कितना पेट्रोल गया है। सबसे आगे में हम वीडियो करेगा। हाँ पेट्रोल लीडर, हाँ आपका कितना मेंबर था? 6 out of 6%। ओके, आपका पूरा पार्टी रेडी है? ओके, हाँ कौन सा पेट्रोल है? रिपोर्ट कीजिए। आउट ऑफ 6 प्रेजेंट। कहाँ 5 दिखाई दे रहा है, 6 कहाँ है? सर वो तो एक पीछे में विजय विजय, तुम्हारा पेट्रोल है, तुम कहाँ खड़ा है? इसी को ज्यादा खड़ा आउट ऑफ करते 6 क्या बोले? आपका तो 7 है। 6 ही है। एक्स्ट्रा है। ओके, हाँ कौन सा पेट्रोल? नहीं यार ये कागोरी यहाँ में देखो तो